card is placed in the seat pocket in front of you. Please read it carefully. Guests वो कभी कभी हो जाता है ये emergency फ्लाइट बुक नहीं करते requested to study वो the operation of सीट असाइन कर ही नहीं रही थे, पता नहीं कि पुणे से भरेंगे। नमस्कार, पुणे कृपया लैंड ध्यान करेंगे दें, अभी ये एक पुणे महत्वपूर्ण से घोषणा है। फिर से यदि सवारी आपातकालीन लेंगे अब। स्थिति में कैबिन के दबाव में कमी होने के बचा के कारण रखिए। ऑक्सीजन नकाब आपकी कुर्सी के ऊपर लगे पैनल से होगा बाहर कुछ। आए तो पुणे तो कितने आप में पहुंचेगी? ऑक्सीजन जल्दी नकाब का पहुंचेगी। उपयोग करने से 7 बजे पहले पहुंचेगी। अपना फेस मास्क और फेस शील्ड हटा दें। और बेंगलोर भी पहुंचेगी। ऑक्सीजन नकाब बेंगलोर 9 को बजे अपनी ओर 8:50 खींचे और नाक और मुंह ढककर सामान्य ढंग से सांस लेते रहें। सक्रिय होने के बाद आप कहाँ से आए थे? ऑक्सीजन बैग का पूरी तरह इधर से से गए? खुला ना होना सामान्य में है। रहे धन्यवाद। नहीं, रह तो रहा हूँ Dear मैं कहीं guests, और may we have और your इधर ही हूँ attention, मतलब। please? This is an important कौन से एरिया में announcement. आप? In case of हूँ loss of cabin हाथोस pressure, कालवाड़ you रोड। must remove your face mask and face नजदीक shield में ही है। before using the cabin oxygen आप mask. कहाँ से? Oxygen मैं flow will पाली start से। once the mask is पाली? pulled. पाली तो Please दूर है। note it is normal for the oxygen फायदा bag क्या हुआ? not to fully inflate after हमारा एक activation. कस्टमर था, Thank you. वो घूमने के लिए आया था। अच्छा अच्छा